Hello student, I welcome to all of you in my online classes. Student, this video is about class 12th. Okay. Now, as you know, we are discussing about Python in this series. And my current topic is function. Okay. In my previous video, I discussed many things about the function. Means why we create function, how to call function, how to create function, how to pass argument in a function, types of argument in a function. Okay, so these are the thing we discussed earlier. Now, with the help of this video, student, I am going to show you the practical of this function series. Okay. Means I am going to show you a simple example which you make you understand about the function. Okay, so let's get started. Student, here if you want to installed Python, so you have to go python.org. okay, and when you entered python.org, you will get this interface, and here you have to go in download option. Okay, and when you go to download, you will get different type of operating system, means Windows, Mac OS, or other also other platform. You just simply click on Windows, okay, and you will get the Python software, or simply you can download Python 3.8 from here also. Okay, so with the help of this website, you can install Python and simply you can run on your system. Okay student, so let's see how to start a Python. First, you have to go in your computer and search about the Python. So this is my Python 3.8 which I installed in this computer. I just click it here and click it. Okay, Python 3.8 64-bit, click on it. Now you will get this Python shell. Okay, this is my Python shell, means it is a interpreter. Okay, it's a interpreter. As you know, Python is a interpreter language. Okay, you just simply when you write it, you can compile it at the same time when you write a program. Simple. I'm going to show you simple example about the interpreter. Just print hello student. When you enter it, you will get the output hello student. Same, in the same time you will get the output. There is no need to compile it before the execution. Okay, रन टाइम पे आपको सिंपल आपको क्या करना, आप क्या कर सकते हैं, आप अपने प्रोग्राम को कंपाइल कर सकते हैं. सो बेटा, वी आर डिस्कसिंग अबाउट द फंक्शन. ओके, इन आवर पाइथन सीरीज, एज यू नो, वी डिस्कस मेनी फंक्शन इन योर प्रीवियस क्लासेस. लाइक एज यू नो, हियर आई एम यूजिंग प्रिंट फंक्शन टू प्रिंट समथिंग. ओके, आई ऑल्सो यूज्ड द टाइप फंक्शन. These are the built-in function. When I put it here type, means suppose I'm going to create a variable a is equal to 10, and then I want to see the type of this variable, type, type of a. Okay, so this type is my built-in function. It is already created. Now it is showing what? Class int. Means what this function return? What this function return? This function return the type of this variable. Okay beta, I hope you understand. Similarly, I also used eval function. Suppose eval, I'm going to write a simple example, x is equal to eval. Okay, and inside the eval I'm going to put 45 plus 10. Now I'm going to pass a string value inside eval.
but this eval function evaluate this argument and then it will return the value also. See, if I print x, what this eval function return? The eval function return the evaluation of this string element. Okay, you will get what value of x. Now see, 55. The 45 plus 10. Don't be surprised. Okay, this is my string variable, string argument, but eval function convert this string into the integer and then evaluate it. Okay, and then return it inside the x. This function return a value. Okay, similarly we also discuss the max function. Okay, max function, max, suppose if I pass 10 comma 25 comma 2, right? So this function return what? 25. Okay, so this function takes many argument. There no need to, there is no fixed length of this parameter. Okay, I'm going to show you max. See, in the default parameter the asterisk symbol comes here, as we discussed also in earlier video. Okay, so here I'm going to put 12 comma 71 comma 2 comma 36 comma 52 comma 856 comma 1247, many things. Okay, comma 27 comma 59, many things, and then enter it. You will get the maximum value. Similarly you will get minimum also. Okay, so these are my built-in function. Okay, we just call this function and use in our application. Means this function is made by the programmer once and we can use these function many times. Okay, so it is made once and use many times. Okay, that is called reusability. Means humne kya kiya, isko ek bar bana diya aur usko hum alag alag application mein bar bar usko use kar sakte hain. To ye hamara kya dikhata hai, ek objective, reusability ka objective ye dikhata hai. ठीक है बेटा, आई होप आपको समझ में आ रहा है. ठीक ठीक, उसी तरह से हमारे पास और भी बहुत सारे फंक्शन है. सपोज हमने एक डिक्शनरी ले लिया. ठीक है, हमने यहां पे लिखा प्रिंट, प्रिंट लिस्ट. ओके, हमने यहां पे लिखा लिस्ट एंड इन द लिस्ट आई एम गोइंग यूज आर ए एन जी ई range, and inside the range I'm going to pass 5 and then print. What this print function print? The list of range 5. Okay, 1 2 3. Okay, enter it. So it will print what? 0 to 4. So this print function printing 0 to 4. Why so? Because this range return the value from 0 to 4. Okay, and it is printing here. So similarly हमने यहाँ पे क्या देखा, क्या देखा बेटा, हमने हमने एक लिस्ट देखी. अब सपोज हमने एक लिस्ट बना लिया, एल आई एस टी लिस्ट, या फिर एल इज इक्वल टू, हमने यहाँ पे लिखा इन अ ब्रैकेट सपोज 4 कॉमा 5 कॉमा 7 कॉमा 8 कॉमा 10, राइट, एंड आई एम गोइंग टू यूज a length function, ln length, len, and pass it here l. So this function take one argument and return the length, and the length is what? 5. I hope you understand. Okay, so this is about the built-in function. Okay, similarly suppose I'm going to use math dot pow. And here if I'm, suppose I'm going to use import math, right, import math, and here I'm going to use POW, right, POW 4 comma 2, right, 4 comma 2. So this function return 16. Okay, so this function POW function takes 2 argument. And what is math here beta?
math is a module, okay? Or you can say is a library which contains n number of function in it. And उसमें से एक function हम क्या use कर रहे हैं? Pow function, power. ठीक, उसी तरह से इस function के अंदर और क्या है? SQRT, SQRT, okay? Maybe. तो math function use what? The SQRT function also, SQRT, and maybe it return. Let's see, it return or not something. Suppose 25, and this function return. Now, what it says? Name SQRT is not defined. Maybe it is in the another. It is in the another namespace. Maybe. So let's see math. Dot SQRT. No, SQRT. No, it's not coming here. But SQRT return the square root. Okay. So I'm going to use print. Maybe print inside the math. Okay. And then SQRT. Maybe math dot. Math dot. S Q R T. Yes, math dot S Q R T comes here. Now I'm going to put 25, and this function return what? Enter it. Now here you can see this function return 5.0. Okay, this function return 5.0, right? So similarly, here you have seen. The built-in function and their use. Okay, beta. So, but suppose if I want to calculate the area of square. So there is no built-in function which return the area of square. In that time, we have to create user-defined function. This is called UDF. This is called UDF, user defined function. Means जो function user define करेगा, programmer define करेगा for the application, it is called user defined function according to the client requirement. Okay, according to the एप्लीकेशन रिक्वायरमेंट जो भी हम फंक्शन डिफाइन करेंगे उसको बोला जाता है यूजर डिफाइन फंक्शन बेटा. ठीक है. सो चलिए अब हम इसकी बात करते हैं कि यूजर डिफाइन फंक्शन हम कैसे क्रिएट करते हैं. अभी तक हमने क्या किया? सेल पे वर्क किया. अब हम जा रहे हैं एक अपना एडिटर क्रिएट करने, और उस एडिटर को हम डॉट जो उसकी जो फाइल होगी उसको डॉट पी वाई यानी कि पाइथन की फाइल से हम उसको सेव करेंगे, एंड देन वी विल कॉल दिस फाइल इन सेल. Okay, so let's see how to create our Python file. How to create a Python file? Go to the file and click it, new file. Okay, so you will get untitled here. Okay, and here I'm going to save this file first. Okay, so file and Control plus S. So the dialog box come here. Dialog box automatically show you the path where you have to save your file. Okay, so here it is given Python 3.8. okay, so this path is automatically comes when you click on Control plus S. okay, if you install your Python properly. Okay, so I'm going to save my file and giving first name my test fun dot py. याद रखिएगा, जब भी हम किसी फंक्शन को या फिर किसी फाइल को क्रिएट करेंगे, नॉट फंक्शन को, जब फाइल क्रिएट करेंगे तो उसका एक्सटेंशन क्या होगा? ठीक है, .py. भले आप फाइल के नाम कुछ भी लिखें,
लेकिन जो उसका एक्सटेंशन होगा वो क्या होगा, डॉट पी वाई। हमने क्या किया, इसको सेव कर दिया। अब हम यहां पे कुछ भी लिखेंगे तो यहां पे रन नहीं होगा, ठीक है, ये हमारे एडिटर की तरह वर्क करेगा। ये रन होगा कहां पे, सेल पर, ठीक। तो चलिए हम क्या करते हैं, इसको यहां पे लिखते हैं सिंपल प्रिंट हेलो स्टूडेंट, ठीक है। अभी हमने क्या किया, हेलो स्टूडेंट एंड देन कंट्रोल प्लस एफ, सेव कर दिया हमने। अब इसको कॉल कहां पे करेंगे, अब यहां पर आपके पास रन ऑप्शन है, तो रन के लिए क्या है शॉर्टकट की, F5। तो आप सिंपल F5 भी क्लिक कर सकते हैं। तो मैंने क्या अभी यहां पे क्या किया, रन पे क्लिक किया और रन F5। तो आप देखेंगे यहां पर हेलो स्टूडेंट लिख कर आ गया, जो हमने वहां पे लिखा था, ठीक है। अब हम जा रहे हैं अपने मैसेज को चेंज करने, हेलो स्टूडेंट हाउ आर यू, देन कंट्रोल प्लस एस फॉर सेविंग एंड देन F5। When you click F5, तो you will get Hello student, how are you? तो अभी देखा बेटा हमने कैसे अपनी Python फाइल को इस सेल पर रन कराया, ठीक है। हमने क्या किया, Python फाइल को हम क्या कर रहे हैं, सेल पर रन करा रहे हैं। चलिए हम दोनों एक साथ ओपन करते हैं। हमने क्या किया, इसको थोड़ा सा यहां पर शिफ्ट कर लिया और इसको भी शिफ्ट कर लेते हैं, छोटा कर लेते हैं, ताकि आपको सारे जो आउटपुट हैं वो आपको यहीं पे दिखें। ये हमारा जहां पे हम प्रोग्राम लिखेंगे, ठीक है, और ये वो एरिया है जहां पे हमारा आपका जो आउटपुट है वो आपको डिस्प्ले होगा, ठीक। ये हमारा आउटपुट यहां पर डिस्प्ले होगा। चलिए तो हमने नीचे थोड़ा जगह नहीं आ रही है, तो इसको हम मैक्सिमाइज भी कर सकते हैं, इसको ऊपर ले जाते हैं, ऊपर जाएगा, देखें ऊपर नहीं है, तो ऐसे आ रहा है। चलिए कुछ कोशिश करते हैं कि आपको डिस्प्ले पूरा हो। फिलहाल के लिए हम इसको भी फुल कर देते हैं ताकि समझ में आए आपको। चलिए तो फिलहाल आपने देखा कैसे हमने .py फाइल को रन किया अपने सेल पर। चलिए अब हम क्या सीखने जा रहे हैं, कैसे हम कोई फंक्शन क्रिएट करेंगे। तो उसके लिए मैं, जैसे मैंने आपको क्लास में बताया था कि आपको फंक्शन क्रिएट करने के लिए एक आपको कीवर्ड यूज करना है, उसका नाम है डिफाइन, एंड देन इसके बाद आपको कोई फंक्शन का नाम ले लेना है। चलिए हमने आपने फंक्शन इसको अगर आपको बड़ा करना है तो यहाँ पे कन्फिगर आईडीई है, कन्फिगर आईडीई में आप फॉन्ट्स टैब पे जाएंगे, यहाँ पर 16 है, जैसे कि यहाँ पे आपको 16 की जगह 18 भी कर सकते हैं, एंड देन इसके बाद इसको अप्लाई करिए एंड देन ओके करिए एंड देन ओके, ठीक है। तो ये ऑटोमेटिकली आपका जो फाइल है इसका जो टेक्स्ट है थोड़ा सा बड़ा दिखेगा, ठीक है। सो डिफाइन, चलिए अभी हम क्या करते हैं, यहाँ पे फ्लो क्लियर क्रिएट करते हैं फंक्शन डिफाइन। अब हम क्या करें, सिंपल अपना फंक्शन बनाया जा रहा है, तो हमने प्रिंट की जगह हम डिस्प्ले लिखते हैं, सो डी स्मॉल लिखते हैं DISP, ठीक है, डिस्प्ले। और हमने यहाँ पे लिखा डिस्प्ले, डिस्प्ले में हम क्या देंगे, एक सिंपल आर्गुमेंट पास कर सकते हैं या नॉर्मली हम सिंपल कोई एक स्पेसिफिक मैसेज प्रिंट करते हैं, इसके बाद कोलन एंड देन प्रिंट ऑप्शन आएगा यहाँ पर प्रिंट, और यहां पर प्रिंट में हमने क्या लिखा, हेलो विनय, हेलो विनय सर, ठीक है। तो हमने ये सिंपल हमने क्या लिखा, एक सिंपल मैसेज लिखा इस प्रिंट फंक्शन में, और कुछ नहीं किया बेटा, सिर्फ डिफाइन, डिस्प्ले फंक्शन का नाम है एंड देन प्रिंट। अब ये जो यहां पे स्पेस क्यों है, इसको बोलते हैं इंडेंटेशन, यस, क्योंकि यहां पे कोई भी कर्ली ब्रैकेट हम यूज नहीं करते हैं टू मेक अ बॉडी ऑफ द फंक्शन, तो इंडेंटेशन यूज करेंगे, ठीक है, टू डिफाइन अ फंक्शन, ये हमारा इंडेंटेशन है, इसके पहले भी मैंने आपको बताया है। अब कंट्रोल प्लस एस सेव किया हमने, अब इसको रन कहां पे करेंगे, F5 यहां पे देखिए क्या शॉर्टकट क्या है, F5 है, हमने क्लिक किया तो देखिए अब
आउटपुट आया क्या यहाँ पर? यहाँ पे देखिए आउटपुट आया क्या? नहीं आया, क्यों? हमने फंक्शन तो बना दिया है लेकिन फंक्शन को कॉल नहीं किया है. तो आई हैव क्रिएटेड द फंक्शन बट नॉट कॉल येट. तो अब हम जा रहे हैं बेटा इस फंक्शन को कॉल करने के लिए. कॉल कैसे करेंगे फंक्शन को? हम चलते हैं, फंक्शन का नाम क्या था हमारा? डिस्प्ले, DISP, और हमने क्या किया, फंक्शन को कॉल किया, एंटर किया हमने. तो हेलो विनय सर, आ गया आउटपुट. अब जितनी बार भी हम फंक्शन को कॉल करेंगे, ये देखो बेटा हम इस फंक्शन को एक बार बना लिए, अब कितनी बार भी हम इसको कॉल कर सकते हैं. ठीक है, हम कितनी बार भी फंक्शन को एक बार बनाएंगे और फंक्शन कितनी बार भी. अब देखो जो हमारा आउटपुट आ रहा है वो एक स्टैटिक आउटपुट है ना. ऐसा नहीं है कि हम जो पास करेंगे नाम वो नाम प्रिंट होके आना चाहिए. तो इसके लिए हम क्या करेंगे, फंक्शन में पैरामीटर पास करेंगे. बच्चों आपको मैं एकदम बेसिक लेवल पर सिखा रहा हूं, बता रहा हूं, ताकि आपको किसी प्रकार का कोई भी डाउट ना रहे, स्पेशली उन बच्चों के लिए जो कि प्रोग्रामिंग में नए हैं अभी. ठीक है, तो हम क्या करेंगे, देखो मेरा जो आउटपुट हेलो विनय सर, हेलो विनय सर, हेलो विनय सर तीन बार आ गया, क्योंकि तीन बार मैंने फंक्शन को कॉल किया. क्योंकि इस फंक्शन का भी जो स्ट्रक्चर है वो क्या, एक स्टैटिक है. अब इसको हम डायनेमिक बनाएंगे. डायनेमिक बनाने के लिए हम क्या करेंगे, पैरामीटर पास करेंगे. अब फंक्शन को चेंज करते हैं, हमने यहाँ पे लिखा एक पैरामीटर पास कर दिया, कुछ भी नाम ले सकते हैं, नेम. ठीक है, और इस बार हमने हेलो के बाद यहां से विनय सर हटाया, और इस बार हमने क्या किया, यहीं पर हमने लगा दिया प्लस की जगह यहां पे कॉमा किया, या हेलो कॉमा एंड देन ये नेम हमने लिख दिया. तो जो पैरामीटर हमने यहां पे पास किया उसी को हमने यहां पे लिख दिया है. तो हेलो के बाद ये जो भी नाम हम पास करेंगे पैरामीटर में वो यहां पर आपका आउटपुट जनरेट करेगा. कंट्रोल एस एंड देन क्या करना है, रन, रन के लिए F5. अब देखो यहां पे आउटपुट नहीं आया, क्योंकि हमने फंक्शन को कॉल नहीं किया. डिस्प्ले, अब डिस्प्ले में इस बार जब डिस्प्ले लिखेंगे तो आप देखेंगे यहां पे एक आपको पैरामीटर पास करना है. इसके पहले आपको नहीं दे रहा था, इसका मतलब आपको नेम पास करना है. तो आपने कोई भी नाम पास कर दिया, आपने लिखा हेलो VIPIN विपिन यहां पे सर. ठीक है, तो आपने इस बार पैरामीटर पास किया. अब एंटर करेंगे तो क्या आएगा, हेलो विपिन सर, या फिर वापस से डिस्प्ले कॉल करिए, डिस्प्ले इस बार वापस से नाम पास करेंगे. इस बार आपने नाम पे राम रवि, ठीक है, एंटर. इस बार क्या, हेलो रवि सर, वापस से प्रिंट किया हमने, डिस्प्ले कॉल किया अपना फंक्शन. इस बार हम क्या पास करेंगे, कुछ भी नाम, कोई भी नाम पास कर सकते हैं. ठीक है, चलिए अतुल सर, ठीक है, एंटर किया, हेलो अतुल सर. तो बेटा इस तरह से हमने क्या किया, इस फंक्शन का जो नेचर हुआ वो डायनेमिक हो गया. ठीक है, लेकिन अगर हमने डिस्प्ले फंक्शन को विदाउट पैरामीटर कॉल किया, एंटर, तो ये क्या कह रहा है, मिसिंग वन रिक्वायर्ड पोजिशनल आर्गुमेंट. अब ये पोजिशनल आर्गुमेंट क्या हुआ. ठीक है, तो अब हम देखने जा रहे हैं आर्गुमेंट टाइप्स. ठीक है, आर्गुमेंट टाइप्स देखने जा रहे हैं. अब आर्गुमेंट टाइप्स कितने प्रकार के होते हैं, देयर आर थ्री टाइप्स ऑफ आर्गुमेंट. ठीक है, पहला होगा आपका पोजिशनल, दूसरा होगा आपका डिफॉल्ट, और तीसरा होगा वेरिएबल लेंथ आर्गुमेंट. ठीक है, पहला क्या होगा, पोजिशनल आर्गुमेंट, दूसरा क्या होगा, डिफॉल्ट आर्गुमेंट, और तीसरा क्या होगा, वेरिएबल लेंथ आर्गुमेंट. जैसा कि हमने देखा था मैक्स फंक्शन में, जब हम जो लिस्ट हम दे रहे थे पैरामीटर की, वो अनलिमिटेड लिस्ट हम दे सकते हैं. ठीक है, वहां पे कोई स्पेसिफिक ये नहीं है कि आपको वहां फिक्स लेंथ उसकी नहीं दिखाई दी गई है. चलिए अब हम क्या करते हैं, सबसे पहले समझते हैं पोजिशनल आर्गुमेंट क्या होता है. चलिए चलते हैं अपने फंक्शन की तरफ, और इस बार फंक्शन का नाम चेंज करते हैं. ठीक है, हमने लिखा define, सॉरी def, define. अब इस बार फंक्शन का नाम क्या दिया, scalc, और इस बार क्या किया, हमने दो पैरामीटर पास कर दिए, कॉमा a कॉमा
बी। ये दो पैरामीटर पास किया हमने फंक्शन में और यहां पर हमने क्या लिखा प्रिंट। अभी देखो प्रिंट स्टेटमेंट लिख रहे हैं, इसके बाद हम सीखेंगे रिटर्न स्टेटमेंट क्या होता है, ठीक है। प्रिंट स्टेटमेंट, तो प्रिंट में हमने क्या किया, हमने दिया ए प्लस बी और फिर प्रिंट क्या किया, प्रिंट ए माइनस बी, ठीक है। चलिए ये हमारा फंक्शन तैयार हो गया, ठीक। उसी तरह से हम क्या करते हैं, प्रिंट और हमारा फंक्शन क्या रन करेगा, ए मल्टीप्लाई बी और दूसरा क्या है प्रिंट, इसी के अंदर हमने सारे प्रिंट लिख दिए ए डिवाइड बाई बी, ठीक है। तो फ्लोटिंग पॉइंट हमें मिलेगा एज यू नो, कंट्रोल प्लस एस सेव किया पहले एंड देन रन के लिए F5 प्रेस कर सकते हैं, यहां पर जाके रन किया। अब देखिए यहां पर आपके पास आगे यहां पर आउटपुट नहीं है, क्योंकि हमने फंक्शन को कॉल नहीं किया। फंक्शन का नाम क्या है, कैलसी, वेन यूज ब्रैकेट है, तो ये आपको दिख रहा है यहां पर देखिए ए और बी दो आर्गुमेंट आपको पास करने हैं। अगर आपने पास किया यहाँ पे 50.5, जैसे आप इसको 50.5 पास करेंगे दोनों आर्गुमेंट, तो ये 50 जाएगा ए के लिए, यानी कि ए पैरामीटर को जाएगा 50 और बी पैरामीटर को जाएगा 5। एंटर करेंगे आप तो आपको देखिए प्लस का मिला 55, ठीक है, ये माइनस मिला 45, फिर निकला नेक्स्ट हमारा आया 250 मल्टीप्लाई और फिर आया डिवीजन 10.0, ठीक है बेटा। अब हम चाहते हैं सिर्फ 10.0 हो जाए, सिर्फ हमें 10 मिले, हमें डेसिमल वैल्यू नहीं चाहिए, तो हम क्या करेंगे फंक्शन में डबल स्लैश मींस यहां पे लगा देंगे, फिर सेव करेंगे एंड देन वापस से हम इसको रन करेंगे, यहां पर रन कर सकते हैं और चाहे यहां पर फंक्शन को वापस से हमने क्या किया कैल सी, ठीक है। इस बार वापस हमने क्या दिया 50.5 दिया एंड देन यू विल गेट, सॉरी एक मिनट वापस कंपाइल उसको कॉल करना पड़ेगा, कंपाइल करना पड़ेगा, जाते हैं यहां पर वापस से क्या किया रन किया रन, हाँ अब आएगा यहां पर, ठीक है। तो हम क्या करते हैं कैलसी 50.5, ठीक है, इस बार हमारे पास आउटपुट आया यहां पर 10 आया। अब देखो बेटा, अगर हमने यहां पर पैरामीटर का जो सीक्वेंस है ऑर्डर चेंज किया तो क्या आएगा, हमने क्या किया कैलसी तो कॉल किया लेकिन इस बार हमने क्या कर दिया 5 पहले एंड 50 बाद में कर दिया, पैरामीटर चेंज कर दिए, ठीक है। एंटर किया, अब तो हमारा आउटपुट क्या हुआ, चेंज हुआ गया, पहले जो आउटपुट था वो नहीं आया, दूसरा आउटपुट या हमारा आउटपुट चेंज हो गया, ठीक है, तो आउटपुट भी चेंज हो गया। अगर हमने पैरामीटर ही पास नहीं किया कैलसी तो क्या आपके पास आएगा आउटपुट एक मिसिंग टू रिक्वायर्ड पोजिशनल आर्गुमेंट। तो पोजिशनल आर्गुमेंट का मतलब क्या है, यू हैव टू यू मस्ट पास पैरामीटर इफ देयर इज अ पैरामीटर रिक्वायर्ड इन अ फंक्शन कॉलिंग। इसका मतलब जब फंक्शन आप कॉल कर रहे हैं अगर उसमें वहां पे दिया है कि आपको पैरामीटर पास करना है तो यू हैव टू पास द पैरामीटर, ओके बेटा। सो यहां पर हमने ये देखा, अब नेक्स्ट हमें क्या देखना है कि अगर हमने पैरामीटर नहीं पास किया तो यह है, ये हमारा पोजिशनल आर्गुमेंट है, ये नंबर ऑफ पैरामीटर, ठीक है, यानी कि सीक्वेंस भी आपको पास करना है और उसके साथ साथ मान लीजिए अगर सीक्वेंस नहीं पास करते लेकिन फिर भी आपको जो नंबर ऑफ पैरामीटर वो आपको पास करने पड़ेंगे, ठीक है। ये आपका एग्जांपल हुआ क्या पोजिशनल आर्गुमेंट का। अब जो नेक्स्ट एग्जांपल मैं दिखाने जा रहा हूं वो आपका है डिफॉल्ट आर्गुमेंट का, ठीक है। डिफॉल्ट आर्गुमेंट में क्या होता है कि आप सीक्वेंस चेंज कर सकते हैं लेकिन उससे आपके आउटपुट में कोई भी इफेक्ट नहीं आएगा। इस अच्छा यहां पर आप इस तरह से भी पास कर सकते हैं कैल सी ए इज इक्वल टू, अगर आपने ऐसा पास किया ए इज इक्वल टू 50 और बी इज इक्वल टू सपोज 5, इस तरह से भी आप आर्गुमेंट यहां पास कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन आपको दोनों आर्गुमेंट पास करने होंगे क्योंकि ये हमारा पोजिशनल आर्गुमेंट है, ठीक है, आपको आउटपुट मिला। अब देखते हैं हम डिफॉल्ट आर्गुमेंट क्या होता है, ठीक है, चलिए चलते हैं यहाँ पे। अब हम फंक्शन को चेंज करते हैं, यहां पे हमने लिखा a इज इक्वल टू 50 या 500 एंड b इज इक्वल टू 10। चलिए बेटा अब हमने क्या किया, अब यहां पर
ही असाइन कर दी वैल्यू को, a इज इक्वल टू 500, b इज इक्वल टू 10। अब इसका मतलब क्या हुआ, अगर हमने फंक्शन को कॉल किया बिना पैरामीटर के, तो जो डिफॉल्ट वैल्यू है उसके अनुसार आपका आउटपुट आ जाएगा। ठीक है, कंट्रोल एस एंड देन F5 करते हैं। ठीक है, अब क्या करते हैं, अब यहां पे बिना पैरामीटर के हम फंक्शन को कॉल करने जा रहे हैं कैल सी। अब देखिए यहां पर हमने पैरामीटर पास नहीं किया, ठीक है, और एंटर कर दिया, तो जो डिफॉल्ट है 500 प्लस 10 510 हो गया, माइनस 490 हो गया, मल्टीप्लाई 5000 हो गया, एंड डिवाइड क्या हो गया 50 हो गया। तो इस तरह से हमने क्या देखा, डिफॉल्ट आर्गुमेंट में डिफॉल्ट वैल्यू का कैलकुलेशन हो जाता है। अब इसी के बाद अगर हमने पैरामीटर की वैल्यू चेंज करना है, यानी डिफॉल्ट वैल्यू चेंज करनी, तो भी हम कर सकते हैं कैल सी। और यहां पे क्या किया हमने, हमने यहां पे 500 की जगह हमने दे दिया 100 कॉमा, अब यहां पर दे दिया 50। ठीक है, हमने पैरामीटर की वैल्यू क्या करी, चेंज करी, यानी डिफॉल्ट वैल्यू जो थी वो चेंज हो गई। अब जो आउटपुट आएगा आपको इस तरह से मिलेगा। ठीक है, इसका मतलब क्या, आप अगर इसने आपने यहाँ पे पैरामीटर की वैल्यू चेंज की तो भी कोई दिक्कत नहीं है। कैसे करेंगे, देखिए हमने क्या किया कैलसी। ठीक है, अब b इज इक्वल टू आपने क्या किया, सपोज पहले लिख दिया आपने 40 लिख दिया, एंड a इज इक्वल टू 800 लिख दिया। ठीक है, एंड देन आपने क्या किया, फंक्शन को कॉल किया, तो भी आपको आउटपुट मिले, यानी कि पैरामीटर का सीक्वेंस भी आप यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। ठीक है, तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। जैसे कि मान लो एक और फंक्शन बनाते हैं हेलो स्टूडेंट का, जैसे मान लेते हैं हमने यहाँ पे फंक्शन का नाम क्या लिख देते हैं, यहाँ पे जाते हैं, हमने यहाँ पे लिख दिया ग्रीट, GREET, ग्रीट फंक्शन लिखा, यहाँ पे हमने लिखा नेम आर्गुमेंट लिख देते हैं इसको, और एज, और यहां पे सिंपल सा क्या करते हैं, प्रिंट की जगह, प्रिंट ऑप्शन में आता है, प्रिंट में हमने यहां पर क्या पास कर दिया, हेलो वेलकम वेलकम कॉमा, अब यहां पे आएगा नेम, ठीक है, फिर कॉमा, यहां पर योर एज इज, ठीक है, वेलकम योर एज इज कॉमा, यहां पे लिख दें कि एज। तो हमने क्या किया, ये फंक्शन क्रिएट किया। ठीक है, अब नेम एंड एज हमने पास करना, हमने वेलकम नेम और यहां पर एज हमने ऐसे पास कर दिया, कंट्रोल एस एंड F5, डोंट फॉरगेट इट। ठीक है, आपको यहां पे मिल गया। अब आपको क्या कॉल करना, फंक्शन का नाम GREET ग्रेट। ठीक है, स्पेलिंग रॉन्ग तो नहीं है, वो चल के देखते हैं, हमारी स्पेलिंग रॉन्ग नहीं होनी चाहिए। ग्रेट की स्पेलिंग GREET है, ठीक है ना। रन करते हैं, रन किया हमने GREET ग्रेट फंक्शन हमने कॉल किया, और यहां पर देखिए क्यों नहीं आ रहा है, आना चाहिए था दो। ओके, चलिए देखते फिर से, नेम एंड एज, डिफाइन ग्रीट GREET, कंट्रोल एस एंड रन। लेट्स सी व्हाट हैपन, सपोज हमने यहां पे लिखा अमित, AMIT अमित, एंड एज इज 25, एंटर करते हैं, यस वेलकम अमित योर एज इज 25। अब अगर हमने चेंज किया GREET ग्रीट एज इज इक्वल टू 30 कॉमा, एंड नेम इज इक्वल टू शिवा, ठीक है, एंड एंटर, तो अगेन वेलकम शिव योर एज इज 30। तो इस तरह से आपने नेम आर्गुमेंट भी देखा, यानी कि नेम आर्गुमेंट में आपको वैल्यू चेंज करने सीक्वेंस
का यानी कि ऑर्डर की जरूरत नहीं होती, किसी भी ऑर्डर में वैल्यू आप पास कर सकते हैं, ठीक है। तो ये बेटा हमारा कौन सा हुआ, डिफॉल्ट आर्गुमेंट हमने सीखा। अब इसके बाद जो हम सीखने जा रहे हैं वो हमारा है वेरिएबल लेंथ आर्गुमेंट। ये क्या होता है, चलिए वो भी देखते हैं। वेरिएबल लेंथ आर्गुमेंट क्या होता है, यहां पे हम गए और इस बार हमने कैलकुलेशन करना है, ठीक है। यहां पे हम जाते हैं, हमने इस बार फंक्शन का नाम जो है वो वापस से कैलसी रख दिया, या टोटल, टी ओ टी ए एल, टोटल। ये मे बी ये हमारा कोई नहीं, टी ओ टी ए एल, टोटल। अब यहां पे जो पैरामीटर देंगे स्टार एक्स, अब इसका मतलब क्या है, यह इस पैरामीटर में कोई भी कितना भी आप वैल्यू पास कर सकते हैं, ठीक है। ठीक, अब क्या करना है, हमने t इज इक्वल टू सिंपल एग्जांपल 0 ले लिया, फिर एंटर किया, फिर लिखा फॉर i इन x कोलन, एंड देन अब इसके अंदर क्या करना है, मैं कैलकुलेशन करना है, t इज इक्वल टू t प्लस i। हम चाहते हैं कि जो आपको आउटपुट मिले, ठीक है, जो आउटपुट मिले आफ्टर कैलकुलेशन यानी कि जो सम होगा वो मिले, इसी के बाद हम प्रिंट कर देंगे, पी आर आई एन टी प्रिंट, एंड यहां पे आप लिखेंगे सम ऑफ फर्स्ट 10 नेचुरल नंबर एज, ठीक है। तो थोड़ा सा इसको हमने एस, फिर कोलन, फिर बाद में कॉमा करके हमने यहां पे टी रख दिया, ठीक है। तो ये हमने क्या किया, फंक्शन को क्रिएट किया, तो ये हमारा फंक्शन बन गया। फंक्शन को क्या करेंगे, पहले सेव करेंगे, फिर क्या करेंगे, रन एंड रन मॉड्यूल। अब देखिए, अब हमने क्या किया, हमने टोटल फंक्शन को कॉल किया, टी ओ टी ए एल। अब पहला आर्गुमेंट हमने सिर्फ खाली क्या दिया, सिर्फ खाली यहां पे दिया 10 एंड 20। आउटपुट क्या आया, सम ऑफ फर्स्ट 10, क्योंकि हमने 10 दे दिया था इसलिए मैसेज हमारा सेम ऐसा आ गया, हालांकि हमने 10 वैल्यू नहीं दी है, ठीक है। अब 10 वैल्यू देंगे तो भी उसका, इसका मतलब क्या, ये डायनेमिक फंक्शन बन गया, नहीं डायनेमिक कितना भी आप आर्गुमेंट पास करेंगे, ठीक है, ये आपका आउटपुट दे देगा, ठीक है। अब सपोज हमको पता करनी है कितना हमारे पास आर्गुमेंट आया है, है ना, दो आर्गुमेंट आया तो हम दो एक्स वाई की जो वैल्यू भी है उसको हम कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है। कैसे करेंगे वो भी देखते हैं, चलिए। अब हमने क्या किया, अब वो वापस से कॉल किया टी ओ टी ए एल टोटल, टी ओ टी ए एल टोटल, और इस बार हमने क्या किया, यहां पर नंबर 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, इसके मतलब जो हमारे पास जो टोटल आना चाहिए वो कितना है, 55 आना चाहिए, 10 नंबर हमने दे दिया, एंटर किया, तो देखो सम ऑफ फर्स्ट 10 नेचुरल नंबर इज 55, ठीक है। तो यहाँ पे जो 10 जो डिफॉल्ट आ रहा है उसको हम चेंज कर सकते हैं क्या, लेट्स सी ये कैसे हो रहा है वो भी हम देखते हैं। चलिए कोशिश करके देखते हैं कि भाई हमारा जो एक्स है उसमें वैल्यू क्या आ रही है, किस तरह की वैल्यू हमारी आ रही है। तो हमने हम यहाँ पे क्या किया, हमने एंटर किया और एल फंक्शन में हमने पास कर दिया, एल इज इक्वल टू एल ई एन, ठीक है, लेंथ, और इसका क्या पास कर दिया, एक्स, ये जो एक्स हमने पास कर दिया इसको, ठीक है। और यहां पर फर्स्ट के बाद हमने क्या लिखा, कोलन, फर्स्ट सम ऑफ नेचुरल नंबर, नहीं सम ऑफ जो भी आएगा यहां पर, चलिए हमने क्या किया, कोलन, और यहां पर क्या लिखा, एल, ठीक है, फिर आया क्या, कॉमा, नंबर इज, ठीक है, यहां पे कॉमा लगा देंगे, ये कॉमा लग गया, सम ऑफ एल, फिर नंबर इज टी, ठीक है। चलिए करके देखते हैं, कोशिश करते हैं, कंट्रोल एस एंड देन रन।
इनवैलिड सिंटैक्स दिखा रहा है, एल की जगह सॉरी यहां पे हमको कॉमा करना है, यहां पे कॉमा करना है, फिर रन करेंगे। ओके, तो हमारा कोड सेव हो गया। अब हम क्या करेंगे, टोटल कॉल करेंगे, टी ओ टी ए एल टोटल। अब इस बार हमने क्या पास किया, 10, 20। अब यहां पे कितने आर्गुमेंट है, 2 है, ठीक है। तो एंटर करते हैं, देखते क्या आता है। तो सम ऑफ टू नंबर इज 30। ओके, इसका मतलब वो लिस्ट हमारे पास जा रही है एक्स में, जो वेरिएबल में जो हमारे पास क्या आ रहा है, एक लिस्ट आ रहा है। हमने क्या किया, टोटल टी ओ टी ए एल टोटल, यहां पे हमने 10, 20, 30, 40, ठीक है, कितना भी हम वैल्यू पास कर सकते हैं, 50, एंड देन एंटर। ठीक है, हमने लेंथ निकाल लिया है, तो लेंथ से क्या निकल जाएगा, जो नंबर ऑफ आर्गुमेंट होंगे। एंटर करते हैं, तो सम ऑफ 5 नंबर इज 150। तो बेटा इस तरह से हमने क्या देखा, वेरिएबल लेंथ का भी हमने एक एग्जांपल देखा, जो आपको समझ में आ गया होगा। अब इसके बाद हम क्या देखने जा रहे हैं कि कैसे हम किसी लोकल वेरिएबल को और किसी ग्लोबल वेरिएबल को अंडरस्टैंड करते हैं। लोकल वेरिएबल क्या होता है और ग्लोबल वेरिएबल क्या होता है, चलिए उसको देखते हैं। हम जा रहे हैं अपने फंक्शन में वापस से। अब देखो वापस से हम क्या करते हैं, फंक्शन को डिफाइन करते हैं। इस बार टोटल ना लिखकर हम यहां पे सिंपल फंक्शन टेस्ट फंक्शन लिख देते हैं, TEST टेस्ट FUN। नहीं, ये पहले से हमारा फाइल का नाम है ना, देखो टेस्ट फंक्शन हमारे फाइल का नाम है, तो हम टेस्ट फंक्शन लिखे टेस्ट F लिख देते हैं, ठीक है। और यहां पर हम अभी x पास कर रहे हैं, ठीक है, एंड देन कोलन एंटर, और फिर प्रिंट करते हैं अपने x को, ठीक है। यहां पे लिखा वैल्यू ऑफ x इज, सिंपल ऐसा लिख देते हैं, कोलन कॉमा x, ये पास कर दिया। अब हम क्या करेंगे, इसको कंपाइल करते हैं, रन करते हैं, तो कंट्रोल प्लस s सेव किया एंड देन रन करते हैं इसको, ठीक है। अब यहां फंक्शन का नाम क्या है, टेस्ट f। अब यहां पे क्या देंगे, पैरामीटर देंगे, 5 पास किया, आपको 5 मिल गया। अब वापस से जो x आपने वैल्यू पास करी है, इसको यहां पे कॉल करिए, सिर्फ खाली x को वैल्यू, क्या आएगा क्या, या हमने क्या किया, टेस्ट, हमने यहां पे क्या किया, 10 दे दिया, टेस्ट एफ, ये फंक्शन का नाम है, और इस बार हमने क्या दिया, 10 दे दिया। एंटर करते हैं, तो वैल्यू ऑफ x इज व्हाट, 10। लेकिन क्या ये वैल्यू आपको डायरेक्टली कॉल करके मिल जाएगी, x एंटर करें या फिर सिर्फ डायरेक्ट प्रिंट लिखें, प्रिंट यहां पे लिखें x, एंटर करेंगे तो क्या आएगा, नेम x इज नॉट डिफाइंड। इसका मतलब क्या, जो हमने x एंटर किया है इस फंक्शन में, ये इसका स्कोप क्या है, लोकल है। इसका मतलब ये फंक्शन के साथ क्रिएट होगा, यानी ये जो वेरिएबल है, लोकल वेरिएबल, ये x से वेरिएबल ही तो है, ये फंक्शन के साथ क्रिएट होगा और फंक्शन के कॉल होने के बाद ये खत्म हो जाएगा, मीन्स इट इज डिस्ट्रॉयड, इट विल रिलीज इट्स मेमोरी, ठीक है, ये मेमोरी में नहीं रहेगा। तो ये स्कोप किसका हुआ, लोकल वेरिएबल का हुआ। अब हम बात करने जा रहे हैं ग्लोबल वेरिएबल की, तो हम क्या करते हैं, फंक्शन के पहले यहां पर हमने y डिसाइड कर दिया और 100 लिख दिया, ठीक है, और इस बार x, ठीक है, वैल्यू ऑफ x एंड y, अब हमने y लिख दिया, y की वैल्यू को हम पास नहीं करेंगे, सिर्फ खाली x की वैल्यू को पास करेंगे और यहां पे y लिख दिया, ठीक है, यहां पे x ही पास करेंगे और यहां पे हमने जो वेरिएबल लिखा है y, ये हमारा ग्लोबल वेरिएबल होगा। कैसे होगा, लेट्स सी, हमने कंट्रोल s किया, सेव किया प्रोग्राम को एंड देन रन मॉड्यूल। चलिए क्या करना है, टेस्ट फंक्शन, और इस बार हमने क्या दिया, 40, x की वैल्यू पास करिए, देन एंटर, तो वैल्यू ऑफ x इज एंड y इज 40 एंड 100, तो 40 किसका है, किसका, जो हमने x की वैल्यू पास करी, 100 किसका, y का जो हमने पास नहीं किया, वो हमारी वैल्यू ग्लोबल में। क्या अब हम प्रिंट करें,
print, print. तो क्या यहां पे हमको ग्लोबल वैल्यू जो y है वो मिलेगा क्या? लेट सी, एंटर, यस। इसका मतलब क्या, वो जो वेरिएबल हमने फंक्शन के बाहर एक मॉड्यूल के बाहर जब डिसाइड करेंगे, डिफाइन करेंगे, तो हमारा क्या कहलाएगा? ग्लोबल वेरिएबल कहलाएगा बेटा। तो इस तरह से मैंने आपको बेसिक जो फंक्शन का फंडामेंटल है वो आपको समझाया है, ठीक है? आई होप यू अंडरस्टैंड, ओके बेटा। तो अब इसके बाद आपको मैं बताने जा रहा हूं कि आपको करना क्या है होमवर्क में और क्लास वर्क में, आपको क्या करना है, ठीक है? तो आपको आपके बुक में एक्सरसाइज मिल जाएगी, ठीक है? और मैं बता दे रहा हूं आपको फंक्शन कहां पे मिलेगा एक्सरसाइज, ठीक है? आपको बुक में पेज नंबर कहां पे मिलेगा? 2.46 ये मिलेगा आपको। इसके साथ साथ आपको मिलेगा पेज नंबर 2.47, ठीक है? यहां पे आपको एक्सरसाइज मिलेंगी, फिर 2.48 ये एक्सरसाइज मिलेंगी, ठीक है? फिर आएगा आपका 2.49 पे एक्सरसाइज है, ठीक है? ये सारे जो आपके सॉल्व्ड एक्सरसाइज मिलेंगे आपको, इसका मतलब आपको उसको सॉल्व्ड नहीं करना। यहां पे जो एक्सरसाइज मिलेंगे इसके बाद 2.50 में भी आपको एक्सरसाइज मिलेंगे, ठीक है? 48, 49, 50 और इसके साथ साथ आपको कहां तक मिलेंगे एक्सरसाइज, जो कि आपको सॉल्व मिलेंगे, आपको उसको सॉल्व नहीं करना है, ठीक है? 2.56 तक ये सारे आपको यहां पे क्या मिलेंगे? एक्सरसाइजेस मिलेंगे, ठीक है? तो बेटा आपको ये सॉल्व एक्सरसाइज आपको एक बार देखना है, उसको समझना है ये कैसे वर्क कर रही है। जो मैं ये एक्सरसाइज है ये सॉल्व है, ये सारे एक्सरसाइज क्या है? सॉल्व है, ये सारे सॉल्व एक्सरसाइज है। लेकिन आपको अनसॉल्व एक्सरसाइज कहां से मिलेंगे? देखिए एक सिंटैक्स दे रहा, ये सारे एक्सरसाइज आपको कहां मिलेंगे? ये सॉल्व में, ये सॉल्व मिलेंगे। लेकिन इसके साथ आपको अनसॉल्व एक्सरसाइज मिलेंगे कहां पर? ये मिलेगा पेज नंबर अनसॉल्व पेज नंबर 2.56 पर मिलेंगे, ठीक है? और 2.57 पर फिर है 2.58 एंड 2.59, ये आपको यहां पे अनसॉल्व मिलेंगे, ठीक है? यहां पर अनसॉल्व आपको एक्सरसाइज मिलेंगे, ठीक है? ये सारे हमारे क्या एक्सरसाइजेस हैं, सॉल्व एक्सरसाइज, अनसॉल्व एक्सरसाइज। तो आपको बेटा 2.56 यानी कि जो 2.56 है इसी में आपको एक्सरसाइज करने, ठीक है? 2.56 इसका एक्सरसाइज आपको बेसिक वाला करना है। तो सबसे पहले आप अनसॉल्व वाले एक्सरसाइज आपको देखने हैं, उसको आपको कॉपी में करने की जरूरत नहीं है, ठीक है? उसको आपको सिर्फ समझना है, और समझने के बाद ये जो एक्सरसाइजेस हैं अनसॉल्व के, इसको आपको कंप्लीट करना है बेटा, ठीक है? और जो भी कोई डिफिकल्टी होगी आपको क्या करना है, आपको सीधा मुझे व्हाट्सएप करना है, मैसेज करना है, ठीक है? और मैं आपको इसको सलूशन आपको बता दूंगा, ठीक है? तो ये आपके कुछ एक्सरसाइज है जो आपको कंप्लीट करने हैं, ठीक है बेटा? सो आई होप यू अंडरस्टैंड द बेसिक फंक्शन कॉन्सेप्ट इन पाइथन। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग इट स्टूडेंट।